नमस्कार। आज मैं मेरा चैनल सक्सेस मेडिसिन ऑफ डिजीज से आपको जानकारी देंगे खांसी बीमारी का बारे में। खांसी एक आम बीमारी है। आपको, हमको, बच्चा को, बुजुर्गों सबको ये सीजनल बीमारी साल भर में 2-3 बार हो ही जाता है। उसके साथ सर्दी रहता है, गला में खरश रहता है, छाती में दर्द रहता है और रात दिन खांसी। किसी को खांसी में मलगम आता है, किसी को खांसी में मलगम नहीं आता है। तो इसका बीमारी का इलाज और कारण मैं बताएंगे। पहले तो कारण बताएंगे। ये जब भी ऋतु परिवर्तन होता है तभी मौसम का बदलाव के चलते हमारा प्रकृति में एक वायरस जन्म लेता है जो हवा में फैल जाता है। उसका चलते सर्दी खांसी होता है। ये आम बीमारी है। इसको साफ सफाई ना रहने में भी, बिस्तर को साफ सफाई ना रहने में भी हो जाता है। बाहर धूल बालू झड़ तूफान चल रहा है, उसी से भी श्वास द्वारा अंदर जाने के बाद हो जाता है। बाहर बारिश हो रहा है, उसको कान आपका नाक का अंदर गया तो उसमें भी हो जाता है। तो ये सबको ही होता है। इसका कारण ज़्यादातर व्याख्या देख कोई लाभ नहीं है। इसको मुख्य इलाज आप जानकारी ले लीजिए। पहले बात तो बुखार आएगा तो इलाज शुरू करना और डॉक्टर को दिखा के इलाज करेंगे। ये मेरे पहला निवेदन आपसे। तो पहला, अगर नाक से पानी आ रहा है, नाक का अंदर खुजली लग रहा है, तो टैबलेट सॉल्विन कोल्ड एडल्ट आदमी पूर्णवयस्क को वो 3 बार लेगा, सुबह दोपहर रात, और ये 5 दिन लेगा। और दूसरा टैबलेट एंटीबायोटिक मॉक्स क्लाब, इसमें एमोक्सिसिलिन है। तो ये 625 mg का एक गोली सुबह एक बार और रात एक बार, ये 5 दिन। सिरप ग्रिलिंग टस BM 2 चम्मच दिन में 3 बार। ग्रिलिंग टस BM, उसको आपको कप को पिघल के मुलायम करके पानी करके बाहर निकाल देगा। अगर सिर में दर्द है, छाती में दर्द है, तो नाइस 100 दिन में 2 बार, जब तक आपको दर्द रहेगा तब तक, मतलब 3 दिन से अधिक नहीं। 3 दिन में दर्द कम हो जाता है। और अगर छाती में ज़्यादा दर्द है, सांस लेने में तकलीफ है, मतलब सूजन हुआ है, इस टाइप का लग रहा है, भारी भारी लगता है छाती, तो उस टाइम टैबलेट लाइजर फोर्ट आपको लेना पड़ेगा। लाइजर फोर्ट एक ऐसे टैबलेट है जो सूजन घटा देता है। लाइजर फोर्ट टैबलेट दिन में 3 बार खाली पेट ये लेना पड़ेगा। और आखिरी में फिर बता रहा है, डॉक्टर दिखा के इलाज करेंगे। और 18 साल का नीचे 10 साल तक, मतलब 10 से 18 साल तक बच्चा को 375 mg ये गोली को, कैप्सूल को देना है दिन में 2 बार। और साथ में ग्रिलिंग टस BM सिरप दिन में 2 बार 3 बार, और सॉल्विन कोल्ड दिन में 2 बार सुबह शाम। और दर्द करेगा तो थोड़ा सा बर्दाश्त करना ही ठीक है। उसके लिए दवाई बच्चा को नहीं देना ही ठीक है। आज इतना ही। मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को दबाएंगे ज़रूर। नमस्कार।